फ्रेंड्स, आप हीरो स्प्लेंडर देख रहे हैं और उसके इंजन से बहुत बुरी साउंड आ रही है। इंजन बहुत बुरी तरीके से आवाज़ कर रहा है। पहले आप आवाज़ सुन लीजिए। फ्रेंड, आप लोगों ने इसका आवाज़ सुना, इंजन का कितनी बुरी तरीके से कचर पचर की आवाज़ आ रही है। आखिर आवाज़ है किस चीज़ की? चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर इस आवाज़ को ठीक करते हैं लैब प्रूफ के साथ। प्लीज़ आप ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। फ्रेंड, इसकी ये टैपेड कवर है, एक है ऊपर एक है नीचे। हम दोनों टैपेड कवरों को खोलते हैं और आप लोगों को हम लैब प्रूफ के साथ इसकी आवाज़ सही करके दिखाते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल काजी ऑटो सर्विस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, देखिए हमने इसके टैपेड कवर खोल रखे हैं। मैं आप लोगों को चेक कराता हूँ। ये देखिए इसका टैपेड कितना ज़्यादा ढीला है। ये देखिए नीचे वाला भी चेक करते हैं। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा पिले है दोनों टैपेडों के अंदर, ऊपर भी और नीचे भी, इसलिए इंजन से बहुत बुरी तरीके से आवाज़ आ रही है। फ्रेंड्स, हमारी ये टैपेड की ही आवाज़ है। चलिए हम इसको सेटिंग कर लेते हैं। हमारे पास 8 का पाना और ये टैपेड पुलर है। हमने इसकी मदद से सही तरीके से सेटिंग कर ली जैसे हमको सेटिंग करना चाहिए थी। हल्की सी पिले रखी है हमने बाल बराबर। ये देखिए फ्रेंड्स, बढ़िया तरीके से हमने इसकी सेटिंग कर ली है और दोनों टैपेड हमने सेट कर दी है और फिटिंग कर लेते हैं। फिर आप लोगों को हम लैब प्रूफ के साथ इसके अंदर अभी गाड़ी स्टार्ट करके दिखाएंगे और इसकी आवाज़ चेक कराएंगे। आवाज़ इसकी सही हुई नहीं हुई, जो पहले खचर पचर की आवाज़ आ रही थी आवाज़ ठीक हुई या नहीं हुई। चलिए फ्रेंड्स, ये देखिए हमने दोनों टैपेड कवरों को टाइट कर लेते हैं अच्छी तरीके से। ये देखिए हमने बड़ी तरीके से फिटिंग कर ली है और नीचे वाला भी टैपेड कवर लगा लिया है और गाड़ी हमारी कंप्लीट हो गई। स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आपने दोबारा इसकी इंजन की आवाज़ सुनी, देखी कितनी प्यारी आवाज़ हो चुकी है। फ्रेंड्स, इस गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम क्या थी, इसके टैपेड बहुत ज़्यादा ढीले थे। हमने टैपेडों को बढ़िया तरीके से सेटिंग करी इसकी और आवाज़ जो कचर पचर की आवाज़ थी वो सारी ठीक हो गई। फ्रेंड्स, आप लोगों को हमारी वीडियो हमारी जानकारी कैसे लगी आप कमेंट में ज़रूर बताएँ और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले देखने को मिल सके।